السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبارك عليه اسلام کا نظام تجارت کانفرنس کی اس پہلی نشست کے صدر فضیلت الشیخ استاذ محترم خالد جمیل مکی حفظہ اللہ معزز علماء کرام باہر سے تشریف لائے ہوئے مہمانان عظام محترم سامعین حاضرین اسلامی بھائیوں بزرگوں نوجوانوں عزیز بچوں پردہ نشین خواتین اسلام اور جدید وسائل کے ذریعے استفادہ کرنے والے محترم ناظرین اور سامعین اس کانفرنس میں میرا موضوع خطاب ہے تجارت اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین اسلام نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو دنیا کے اندر مال کمانے کے مختلف ذرائع بتائے ہیں کہ آپ مختلف اسباب اختیار کر کے اور مختلف ذرائع سے مال کما سکتے ہیں اور اللہ رب العالمین نے یہ دنیا کی زندگی دی ہے تو اللہ نے مال کمانے سے منع نہیں کیا اسی لئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہترین اور جامع دعاؤں میں سے دعا ہے ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرت حسنہ وقنا عذاب النار اے اللہ اے ہمارے رب دنیا بھی اچھی بنا آخرت بھی اچھی بنا اور ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا لے تو ہماری شریعت نے اللہ رب العالمین نے مال کمانے کے مختلف ذرائع بتائے جیسے زراعت ہے کھیتی باڑی کرنا مزدوری کرنا جاب کرنا جانوروں کو پالنا اس کے ذریعے مال کمانا اور اسی میں تجارت ہے جسے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مشروع قرار دیا چنانچہ اللہ رب العالمین فرماتا ہے وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ اللہ نے بیع کو حلال کیا وَحَرَّمَ الرِّبَا اور اللہ نے سود کو حرام کیا سورة الجمعہ کی مشہور آیت ہے اللہ فرماتے فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةِ جب نماز مکمل ہو جائے فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِن فَضْلِ اللَّهِ تو زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ کا فضل تلاش کرو اللہ کی روزی تلاش کرو اور دنیا گزارنے کے لیے مال کماؤ ایسے ہی اللہ رب العالمین نے سورة النساء کی ایک آیت میں بیان فرمایا یا ایوہ الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل اے ایمان والو اپنا مال اور آپس میں ایک دوسرے کا مال باطل اور حرام طریقے سے مت کھاؤ مت کماؤ ہاں تجارت جسے اللہ نے حلال قرار دیا ہے اس کے ذریعے سے تمہیں مال کمانا چاہیے اور مال حاصل کرنا چاہیے تو ہماری شریعت نے ہمیں تجارت کی اجازت دی ہے لیکن یہ تجارت اسلامی قوانین کی اسلامی اصول کی روشنی میں ہونا چاہیے اور اگر اسلامی قوانین اصول سے ہٹ کر کے اگر کوئی انسان تجارت کرتا ہے تو ایسی تجارت شریعت کی نظر میں معتبر نہیں ہے الا ان تکون تجارتا عن تراض منکم ولا تقتلوا انفسکم اللہ نے اس لئے آگے کہا تجارت کرو اور اس کے لئے اگر حرام طریقہ اختیار کرتے ہو تو گویا کی یہ درست نہیں ہے تم اپنے آپ کو قتل کر رہے ہو ہلاک کر رہے ہو برباد کر رہے ہو تجارت کی اہمیت کیا ہے چند ایک باتیں میں آپ کے سامنے عرض کروں قرآن و حدیث میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی جانب خصوصی توجہ دلائی ہے قرآن حدیث کے اندر دلائل کے اندر تجارت کے بارے میں خصوصی تعلیمات ہیں توجہ ہیں کہ مسلمانوں کو تجارت کرنا چاہیے یہ پیشہ اختیار کرنا چاہیے
ऐसे ही आप अहादीस की किताबें उठाकर देखें, बाकायदा किताबुल बुयू के नाम से चैप्टर है और उसके अंदर अहादीस है मुख्तलिफ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। ऐसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तिजारत की बारीकियों से एक एक मसले के ताल्लुक से हम और आपको आगाह कर दिया है कि फलां टाइप की फलां किस्म की आप तिजारत करना चाहते हैं कैसे करना है। इस कॉन्फ्रेंस में इंशाल्लाह आप उसके मुख्तलिफ मसाइल को सुनेंगे और जानेंगे, उसके उसूल से आपको आगाही हासिल होगी और आपको खबर दी जाएगी। तो तिजारत के मसाइल की बारीकियों से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हम और आपको आगाह किया है। ये बात तिजारत की अहमियत के हवाले से हुई। अब एक बंदा अगर तिजारत करता है तो तिजारत करने की क्या फजीलत है, इस सिलसिले में आप देखें अल्लाह ने सूरतुल मुज़म्मिल में तिजारत को जिहाद के साथ जोड़ा है। वआखरून यज़रिबून फिल अर्ض यब्तगून मिन फ़ज़लिल्लाह वआखरून युक़ातिलून फी सबीलिल्लाह। वो बंदे जो तिजारत करके अल्लाह का फजल तलाश करते हैं, अल्लाह ने ऐसे लोगों की भी तारीफ की है, और वो लोग जो अल्लाह के दीन को बुलंद करने के लिए मैदाने जंग में होते हैं, अल्लाह ने ऐसे लोगों की भी तारीफ की है, और दोनों का एक साथ तस्करा किया है। और आप देखें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तिजारत किया, आपने तिजारत के पेशे को इख्तियार किया है। अम्मा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का माल आप तिजारत की गरज से लेकर के गए और अम्मा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को इतना मुनाफा हासिल हुआ कि उससे पहले वो मुनाफा उनकी तिजारत में नजर नहीं आया। ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशा इख्तियार किया और सहाबे किराम की एक बड़ी तादाद ने तिजारत का पेशा इख्तियार किया है, जो हमारे मौजू का दूसरा हिस्सा है। लेकिन उस हिस्से को सुनने से पहले आप ये बात सुने, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, वो लोग जो तिजारत के पेशे से जुड़े हुए हैं, वो लोग जो तिजारत करते हैं, अगर वो सच्चाई के साथ अमानतदारी के साथ तिजारत करते हैं, किसी को धोखा नहीं देते और कोई गबन नहीं करते, दो नंबर माल एक नंबर कह करके नहीं बेचते हैं, बिल्कुल सच्चाई अमानतदारी रास्तबाजी के साथ अगर वो तिजारत करते, कितने खुश नसीब है। सुनन तिर्मिजी की हदीस है, अत्ताजिर अस्सदूक अलअमीन मअन्नबीयीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदा। ऐसा ताजिर जो सच्चाई के साथ तिजारत करता है, ऐसा ताजिर जो अमानतदारी के साथ तिजारत करता है, किसी को धोखा नहीं, गिश नहीं, तदलीस नहीं और धोखाधड़ी वाला मामला नहीं है। फरमाते प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, तिजारत करने वाले अपनी किस्मत पर रश्क करें अगर अमानतदारी और सच्चाई के साथ तिजारत करते हैं। फरमाया नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मैं नबीना ऐसा ताजिर नबियों के साथ होगा, वो सिद्दीकीना ऐसा ताजिर सच्चे लोगों के साथ होगा, वो शुहदा और ऐसा ताजिर शहीद लोगों के साथ होगा। ये ताजिर की फजीलत है, ये तिजारत करने वाले की फजीलत है। मेरे भाइयों, तिजारत के हवाले से बुनियादी बातें आपने सुनी। अब आइए मौजू के दूसरे हिस्से की तरफ चलते हैं कि सहाबे किराम ने कैसी तिजारत की और सहाबे किराम के दरमियान कितने बड़े बड़े ताजिर और किस पाए के ताजिर मौजूद थे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में आए, मदीने में आने से पहले मक्के में भी सहाबा तिजारत किया करते थे, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना पहुंचे तो मदीने की पूरी मार्केट पर यहूदियों का कब्जा था, पूरी मार्केट पर होल्ड था यहूदियों का, पूरी मार्केट पर छाए हुए थे, माल कमाने के जितने जराए थे सारे जराए पर तकरीबन यहूदियों का कब्जा और होल्ड था। बनू नजीर, बनू कुरैजा, बनू कैनुका, यहूदियों के ये तीन कबीले मदीने के अंदर थे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तिजारत के उसूल वजा किए, कवानीन वजा किए, सहाबे किराम को तालीम दी, सहाबे किराम को कवानीन बताए, उसूल बताए, सहाबा ने तिजारत करना शुरू किया और सिर्फ 5 साल का अरसा गुजरा, सिर्फ 5 साल का। वो यहूदियों के कबीले जो मदीने की पूरी मार्केट पर कब्जा जमा करके बैठे थे, और आप अपनी जबान में कह ले कुंडली मार के बैठे थे, सिर्फ 5 साल के अरसे में मदीने को यहूदियों से खाली करवाया गया और मदीने की पूरी मार्केट पर मुसलमानों का और सहाबे किराम का कब्जा हो गया। कैसे किया उन्होंने,
किस तरीके से किया, अमानतदारी के साथ तिजारत करके, सच्चाई के साथ तिजारत करके, किसी को धोखा नहीं दिया। और अगर किसी ने धोखा देने की कोशिश की, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहैसियत लीडर कायद मदीने की मार्केट में चल रहे हैं, गर्दिश कर रहे हैं, एक बंदे के ताल्लुक से कुछ बात आपको नजर आई, आपने उसके सामान में हाथ डाला, आपको कुछ तरी महसूस हुई, कुछ तरी महसूस हुई, आपने पूछा ये क्या है? कहा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बारिश के पानी ने इसको भिगो दिया, मैंने सूखा और तर माल इकट्ठा कर दिया। प्यारे नबी ने फरमाया तुमने इन दोनों को अलग करके क्यों नहीं रखा? मन गश्शना फलैस मिन्ना, जो धोखा दे वो हम में से नहीं है। सुभान अल्लाह, ये होती है तिजारत। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा की कदम कदम पर रहनुमाई की, और इसी रहनुमाई के नतीजे में सिर्फ 5 साल में मदीने की मार्केट और बाजार पर सहाबा कराम का कब्जा हो गया। आप देखें, सहाबा कराम मदीने के अंदर आए, सबसे बड़े सहाबी हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह अन्हु कपड़ों का कारोबार करते थे, कपड़ों की तिजारत करते थे, बहुत मालदार थे, बहुत मालदार थे हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह अन्हु। आप ये ना समझें कि सिर्फ उस्मान गनी रदी अल्लाह अन्हु मालदार, सिर्फ अब्दुर्रहमान बिन औफ रदी अल्लाह अन्हु मालदार, अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हु मालदार सहाबा में से एक हैं। और मदीने में आकर के नहीं, मक्के से हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह अन्हु मालदार, मक्के से मालदार हैं। कपड़ों का कारोबार था और मदीने में सुख नाम का गालिबन एक इलाका था, उस इलाके में उनका बाकायदा एक गोदाम और कारखाना था जिसमें वो कपड़ों की तिजारत किया करते थे और काम हुआ करता था। आप हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को देखें, वो भी कारोबार और तिजारत किया करते थे। उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हु के बारे में कौन नहीं जानता? उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हु मदीने के मालदार सहाबा में से और बड़े ताजरों में से एक है कि बाहर से उनका माल हजारों की तादाद में ऊंटों पर लद लद करके आया करता था। अब्दुर्रहमान बिन औफ रदी अल्लाह तआला अन्हु, आप जानते हैं प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा मदीने में आए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुहाजरीन और अंसार के दरमियान भाईचारा कराया। हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ मुहाजिर सहाबी हैं, मदीने के अंदर एक सहाबी हैं हजरत साद बिन रबी रजी अल्लाह ताला अन्हु। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुर्रहमान बिन औफ रजी अल्लाह अन्हु को अंसारी सहाबी हजरत साद बिन रबी का भाई बना दिया। साद बिन रबी कौन है? अंसारी सहाबा में मदीने के मुसलमानों में सबसे मालदार सहाबी हजरत साद बिन रबी रजी अल्लाह ताला अन्हु। और अब्दुर्रहमान बिन औफ कौन है? मक्के से हिजरत करके आए हैं, न माल है, न पैसा है, न दिरहम व दीनार है, मोहताज हैं, जरूरतमंद हैं। नबी ने भाईचारे का रिश्ता कायम करवा दिया। साद बिन रबी ने कहा अब्दुर्रहमान ये मेरा घर है, ये मेरी खेतियां हैं, ये मेरी दो बीवियां हैं, आधा आधा सब तुम्हारा है, जो बीवी पसंद आए तलाक दे दो, इद्दत गुजारने के बाद उससे निकाह कर लेना। अब्दुर्रहमान बिन औफ रदियल्लाहु अन्हु ने कहा नहीं मेरे भाई, मुझे इसकी जरूरत नहीं, इसकी जरूरत नहीं है, बाजार का रास्ता दिखा दो, मैं कुछ करना चाहता हूँ। हजरत साद बिन रबी रदियल्लाहु ताला अन्हु ने बाजार का रास्ता दिखाया। सुभान अल्लाह, अब्दुर्रहमान बिन औफ रदियल्लाहु अन्हु ने तिजारत शुरू की, तिजारत शुरू की, और ऐसी बरकत घी और पनीर का कारोबार जो शुरू किया, ऐसी बरकत अल्लाह ने दी कि सुभान अल्लाह, अगर पत्थर भी उठाएं तो उसके नीचे से सोना नजर आ जाए। और आप जानते हैं सहाबा की फहरिस्त में, सहाबा की तादाद में सबसे मालदार सहाबी हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ रदियल्लाहु, सबसे मालदार सहाबी। दुनिया जानती है उस्मान गनी रदियल्लाहु ताला अन्हु सबसे मालदार सहाबी, ठीक है मालदार थे, लेकिन अब्दुर्रहमान बिन औफ रदियल्लाहु अन्हु तिजारत की बरकत से इतना माल अल्लाह ने दिया कि सहाबा में सबसे बड़े और सबसे ज्यादा माल वाले सहाबी हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ रदियल्लाहु अन्हु बन गए। तलहा बिन उबैदुल्लाह अशरे मुबशरा में से रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये भी कपड़ों के ताजिर थे। और जब जंगे बद्र हुई, आपको पता है जंगे बद्र किन हालात में हुई, अचानक जंग का मौका पेश आ गया था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को काफिरों के साथ लड़ना पड़ा था और कमजोर 313 सहाबा थे। आप जानते हैं तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जर्नेल सहाबी हैं,
और शुजात वाले सहाबी हैं, लेकिन इस मौके से कपड़ों की तिजारत के हवाले से वो शाम गए हुए थे, मदीने के अंदर वो मौजूद नहीं थे, इसीलिए जंगे बद्र में हजरत तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु शिरकत ना कर सके। और अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु की बात मैंने की, आप जानते हैं तिजारत उनको इतनी ज्यादा महबूब थी। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को एक तरफ नबी की जुदाई बर्दाश्त नहीं होती थी, लेकिन दूसरी तरफ तिजारत करना है तो अपनी तिजारत का माल ले जा करके तिजारत करते थे और नबी से थोड़ी देर के लिए दूर हो जाया करते थे। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी नहीं चाहते थे मेरा ये साथी, मेरा ये रफीक मुझसे जुदा हो, दूर जाए, लेकिन तिजारत की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको मना नहीं करते थे और वो तिजारत के लिए चले जाया करते थे। ऐसे ही मेरे भाइयों, मदीने के अंदर सहाबा कपड़ों के अलावा खुशबू का कारोबार करते थे, खुशबू का कारोबार करते थे। हजरत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा यमन जाते थे और यमन से इत्र और खुशबू लाया करते थे और ख़ास तौर से हज के मौसम में उसे बेचा करते थे, क्योंकि हज के मौसम में बाहर से लोग आते थे, पूरी भीड़ होती थी मक्के के अंदर, जा करके उसका कारोबार किया करते थे। और अबू सुफियान बिन हर्ब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हजरत मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के अब्बा तेल और चमड़े का कारोबार किया करते थे, तेल और चमड़े का कारोबार किया करते थे। अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में आता है कि उनका काफिला तिजारत का इतनी बड़ी तादाद में आया करता था कि जब मदीने में उनका काफिला तिजारत का पहुंचता था तो मदीने वाले शोर मचाया करते थे और लोगों के शोर से मदीना गूंज जाया करता था। लोग समझ जाते थे कि आज हमें ये मालूम हो गया कि अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का तिजारत का काफिला मदीने के अंदर आया हुआ है। ये आपको मैंने नमूने के तौर पर चंद मिसालें जिक्र की, चंद मिसालें जिक्र की हैं, इन मिसालों के जरिए आप समझ सकते हैं। और आपको एक बात बताऊं, अशरे मुबशरा, हमारे यहाँ क्या लोग समझते हैं, हमारे यहाँ लोग समझते हैं भाई नहीं मालदार नहीं, भाई इंसान अगर कोई इबादत करने वाला उसे मालदार नहीं होना चाहिए, भाई हमारे यहाँ लोग समझते हैं नेक वो है जो फटा पुराना पहनकर रहे, कुटिया में रहे, झोपड़ी में रहे, पैबंद लगे हुए कपड़े पहने। नहीं मेरे भाइयों, अशरे मुबशरा टॉप 10 10 वो खुशनसीब सहाबा जिन्हें जन्नत की खुशखबरी मिली, उनमें से अक्सर सहाबा मालदार थे, अक्सर बल्कि मैं अगर कहूं कि सबके सब मालदार थे, एकाद को छोड़ करके सारे के सारे सहाबा मालदार थे। और इन मालदारों में अक्सर वो थे जो तिजारत करने वाले थे। हजरत जुबैर बिन अव्वाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शुरू में कुछ नहीं था, शुरू में कुछ नहीं था, बाद में तिजारत करना शुरू किया। लोग इनके पास पैसे रखते थे, उसे कर्ज के तौर पर लेते थे और उस माल को वो तिजारत में लगा देते, जमीनें खरीदते थे, इतनी ज्यादा जमीनें, इतना माल इनके पास हो गया कि जब इनकी वफात का वक्त करीब आया या इनकी वफात हो गई तो इनकी जायदाद गिनने वाले लोग जब गिनने लगे, शुमार करने लगे, सोने और चांदी के सिक्कों को गिनते गिनते गिनने वालों के हाथों में छाले पड़ गए, इतने ज्यादा मालदार हजरत जुबैर बिन अव्वाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। तो मेरे भाइयों और बुजुर्गों, ये कॉन्फ्रेंस जो की जा रही है और इसके जरिए जो आपको पैगाम दिया जा रहा है वो ये कि आप कोशिश करें कि आप हलाल कमाएं, हलाल माल हासिल करें। और हलाल माल कमाने का एक जरिया जो हमारी शरीयत ने हमें दिया है, बताया है, वो तिजारत करना है। अगर आप तिजारत कर सकते हैं जरूर इस मैदान में आएं, अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको बरकतों से नवाजेगा। शर्त ये है कि आप इस्लामी उसूल को, तिजारत के जो उसूल हैं, जो कवानीन हैं, जो निज़ाम शरीयत ने दिया है, उसके मुताबिक आप तिजारत करें, जैसा कि सहाबे किराम ने किया। और जब इस्लामी कवानीन की रोशनी में तिजारत होती है, अल्लाह बरकतें देता है, अल्लाह कारोबार बढ़ाता है, नुकसान से बचाता है और माल इतना बढ़ता है, इतना बढ़ता है कि फिर आप उसको काउंट भी नहीं कर पाते हैं कि अल्लाह ने आपको कितने माल से नवाजा है। मेरा वक्त खत्म हुआ चाहता है, मैं आपके सामने बस यही चंद बातें इब्तदाई तौर पर, तमहीद के तौर पर जिक्र करने के लिए हाजिर हुआ हूं। बस खुलासा यह है कि हम और आप सहाबा-ए-किराम के नक्शे कदम पर चलें, उनके मनहज
मिनहज को फॉलो करें, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को अपनी ज़िंदगी में नाफिज और शामिल करने की कोशिश करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सभी को प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात की रोशनी में ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए, और आपने तिजारत के जो उसूल कवानीन जो तालीमात बताई हैं हम सबको उन कवानीन और तालीमात को अपनाने और उसी के मुताबिक तिजारत करने और माल कमाने की तौफीक अता फरमाए। जब तक अल्लाह दुनिया में ज़िंदा रखे, इस्लाम और ईमान पर ज़िंदा रखे, खातिमा हो तो खातिमा बिलखैर हो। وصلى الله تعالى على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته। ऐसे ही फायदेमंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ पर किताबो सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें, ताकि आपके लिए जरियाए नजात, जन्नत के हुसूल का सबब, साथ ही माल में बरकत व इजाफे का जरिया भी बने। आमीन। जज़ाकअल्लाहु खैरन।